आज हम आपको प्रकृति के सफर पर लेकर चलेंगे और प्रकृति से अपने आप को समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरह हम प्रकृति के समान हैं। दोस्तों, जिस तरह से प्रकृति में कई सारे मौसम होते हैं, जैसे सर्दी, गर्मी, बरसात, बसंत, तरह तरह की ऋतुएं होती हैं, ठीक उसी प्रकार से हमारे अंदर भी वो सारी ऋतुएं घटित होती हैं। वो हमारे जीवन, बाल्यावस्था, युवावस्था और वृद्धावस्था के रूप में घटित होती है। दोस्तों, जिस तरह से प्रकृति में असंतुलन की स्थिति में बाढ़, आग, ज्वालामुखी, ज्वार भाटा, बिजली, इस तरह से प्रकृति हम पर कहर ढाती है, तो वो सिर्फ किस लिए है? वो सिर्फ और सिर्फ तबाही से बचाने के लिए, संपूर्ण विनाश से बचाने के लिए, क्योंकि वे असंतुलन अवस्था में आ चुकी है और प्रकृति कभी भी असंतुलित रहना नहीं चाहती। ठीक ऐसी ही प्रकृति हमारे अंदर भी होती है, और जब हमारे अंदर असंतुलन की स्थिति आ जाती है तो वो हमारे अंदर कभी बुखार के रूप में, कभी जुकाम के रूप में, कभी सर दर्द के रूप में, कभी बदन दर्द के रूप में, कभी कैंसर के रूप में, कभी लकवा के रूप में, कभी बीपी के रूप में सामने आती है। और हम इससे इतना ज्यादा परेशान हो जाते हैं, जबकि इसके पीछे छुपे हुए कारण को हम नहीं देखते। हम इससे दुखी होते हैं, दवाइयां लेते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं और उस परमपिता परमात्मा को हमेशा दोष देते रहते हैं, जबकि हम अपनी करनी की तरफ नहीं देखते कि किस तरह के संस्कार हमने बनाए हैं, क्या चीजें हम अंदर डालते जा रहे हैं, जिसकी वजह से ये चीजें हमारे सामने आई हैं। दोस्तों, असल में आपको अंतिम स्टेज तक आप कहीं ना चले जाएं, ये सारी चीजें आपको बैलेंस करने के लिए ही आती हैं, ताकि आप अपनी जिंदगी को बचाए रख सकें और विकास का क्रम आगे बढ़ता रहे। इसी वजह से आती है। तो जब भी आपको इस तरह की कोई बीमारियां हों, तो आप गौर करेंगे कि जब भी आपकी वो बीमारियां खत्म होती हैं, तब आपको एक तरह का हल्कापन महसूस होता है, क्योंकि अब आपकी आंतरिक प्रकृति संतुलन की अवस्था में आ चुकी है। दोस्तों, हम तो इतने नासमझ हैं कि हम दोनों ही चीजों को समान रूप से प्रभावित करते हैं, यानी कि बाहर की प्रकृति को और अपनी आंतरिक प्रकृति को। अब बाहर की प्रकृति को कैसे प्रभावित करते हैं? हम अपने फिजिकल कर्म के द्वारा, मशीन के द्वारा इन चीजों को प्रभावित कर रहे हैं। देखिए किस तरह से जंगलों की कटाई हो रही है, पेड़ों की कटाई हो रही है, किस तरह से पानी को दूषित किया जा रहा है, दूषित पानी को अच्छे पानी में मिलाया जा रहा है, किस तरह से हम केमिकल का अधिक से अधिक इस्तेमाल कर रहे हैं, नेचुरल सोर्सेस की तरफ नहीं जा रहे हैं। तो इस तरह से हम प्रकृति की तरफ तबाही का कार्य कर रहे हैं, जिसके ही ये परिणाम है जो कि हमारे सामने आते हैं बाढ़ के रूप में, बिजली के रूप में, ज्वार भाटा के रूप में, इस तरह से लावा के रूप में हमारे सामने प्रकट होते हैं। ठीक उसी प्रकार से हम अपने अंदर निगेटिव एनर्जी पैदा करते हैं, दूसरों के लिए घृणा पैदा करते हैं, उनसे घृणा करते हैं, उनसे ईर्ष्या करते हैं, उनसे द्वेष करते हैं, हर समय आगे बढ़ना चाहते हैं, दूसरों के ऊपर सर पर पैर रखकर आगे बढ़ना चाहते हैं। इस तरह की भावनाएं हमारे साथ में हो गई। दोस्तों, हमें निजात पाना होगा इन चीजों से। उसके लिए आपको परस्पर प्रेम की भावना को जगाना होगा, आपस में भाईचारा की भावना को जगाना होगा, लोगों से प्रेम करना होगा, उनसे ईर्ष्या की भावना को छोड़ना होगा। तो दोस्तों, आज बस इतना ही। फिर हम आपको और प्रकृति की समानताओं की तरफ
अपने आप की शारीरिक संरचना को समझने की कोशिश करेंगे। तो तब तक के लिए धन्यवाद।